एक बिल्ली सड़क किनारे बैठी थी जब उसने देखा कि एक चूहा तेजी से सड़क पार कर रहा है। उसी समय एक कार आ रही थी। बिल्ली ने तुरंत बिना सोचे समझे छलांग लगाई और चूहे को पकड़कर किनारे ले आई। चूहा डर से कांप रहा था लेकिन सुरक्षित था। बिल्ली ने उसे धीरे से जमीन पर रखा। चूहा बोला, तुमने मेरी जान बचाई, धन्यवाद। बिल्ली मुस्कुराई और बोली, जीवन की कीमत हर किसी के लिए बराबर है। उस दिन से चूहा और बिल्ली अच्छे दोस्त बन गए और एक दूसरे की मदद करने का वादा किया। यही है सच्ची दोस्ती।